काम है अभी पूरा कंप्लीट हो चुका है। ये देखो, ये अभी सारे लाइट्स आ गए। कार को करता हूँ स्टार्ट। I'm conquering the spirit, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following the spirit. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो वीडियो का टाइटल और थंबनेल पढ़ के आपको पता ही चला होगा आज की जो ये वीडियो है ये किस टॉपिक के ऊपर है। तो फ्रेंड्स, ये मेरी i20 है पेट्रोल, और इसमें एक दिक्कत आई है स्टीयरिंग की। मैं आपको दिखाता हूँ क्या हुआ है। ये देखो, ये स्टीयरिंग की लाइट है। ऑफ कंडीशन में तो आती है, स्टार्ट करने के बाद कभी कभी चली जाती है, कभी कभी आती है। ये देखो, अभी चली गई, बट ये देखो स्टीयरिंग देखो पूरा हार्ड घूम रहा है। जो कि हुंडई की जो स्टीयरिंग है वो इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग है। वो अगर जब वर्किंग में रहते, ओके कंडीशन में रहते, तो वो पूरे स्मूथ चलते हैं। ये देखो, ये पूरा हार्ड हो रहा है। देखो, इतना ताकत नहीं लगता और ये अटक रहा है। स्कैनिंग किया तब पता चला कि इसका मोटर गया हुआ है। और जब फ्रेंड्स मोटर जाती है तो कभी ये लाइट नहीं आती। इसका एक मोटर का एक ये रहता है EPS, इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग मॉड्यूल बोलते हैं उसको। वो गया तो ही वो लाइट आता है, कभी कभी नहीं भी आता है। बट जो मैं स्कैनिंग किया है तो स्कैनिंग में आया है कि इसका मोटर ही गया हुआ है। तो इसका सीधा फिर अभी मोटर ही रिप्लेस करने वाले। मैं शोरूम में आया हूँ। ये देखो, ये हुंडई का शोरूम है। ये देखो, अभी भी प्रॉब्लम हो रहा है। चले फिर सीधा चलते हैं अभी नेक्स्ट डे, और मैं डायरेक्ट मोटर चेंज होने का और आपको दिखाता हूँ। क्योंकि ये सर्विस सेंटर है तो उन्होंने वीडियो को बनाने के लिए मना किया हुआ है। नहीं तो मैं आउटसाइड में करता तो भी वीडियो में पता चलता। और फ्रेंड, जो इसका मोटर आता है वो मोटर रिपेयर भी होता है। कभी कभी रिपेयर होता है, कभी कभी नहीं होता। मोटर में कार्बन ब्रश होते हैं, जैसे अपने ड्रिल मशीन में भी कार्बन ब्रश होते हैं, उसके आर्मेचर को कार्बन ब्रश लगते हैं। फिर उसके बाद अपनी जो बाइक की जो स्टार्टर मोटर होती है, सेल्फ स्टार्टर मोटर, उसमें भी कार्बन ब्रश होते हैं। वो कार्बन ब्रश डाल के भी मोटर सही से हो जाता है। बट इन्होंने कंफर्म मुझे यही बोला है कि मोटर ही गया है। ये देखो, पूरा हार्ड चल रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर सीधा चलते हैं मोटर चेंज के टाइम। 1 week later. तो फ्रेंड्स, आज एक वीक कंप्लीट हो चुका है और ये देखो मैं शोरूम में आ गया हूँ। और जो मेरा काम है अभी पूरा कंप्लीट हो चुका है। ये देखो, ये अभी सारे लाइट्स आ गए। कार को करता हूँ स्टार्ट। गाड़ी गियर में है। ये देखो, जो स्टीयरिंग का लाइट है वो चला गया। और अभी ये देखो स्टीयरिंग देखो पूरा स्मूथली। एकदम फ्री हो चुका है। तो फ्रेंड्स, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने पूरा मोटर ही चेंज किया है। जैसे हमने आपको वीडियो को स्टार्टिंग में बताया था कि मोटर का कार्बन ब्रश चेंज करके भी हो जाता है, बट ये सर्विस सेंटर में कार्बन ब्रश करते नहीं। ये देखो, आपको मैं पुराना मोटर भी दिखाता हूँ। ये देखो पुराना मोटर, ये देखो इसके अंदर है पुराना मोटर। और ये वारंटी में नहीं हुआ, इसके लिए मोटर में लेके जा रहा हूँ। अगर वारंटी में पार्ट होता है तो सर्विस सेंटर वाले पुराना मोटर अपने पास रखते हैं, कोई भी स्पेयर पार्ट्स। अभी बात करते हैं खर्चे की। तो फ्रेंड्स, खर्चा जो आया है मोटर का कुछ प्राइस है 6800 6900 कुछ प्राइस है, मुझे एग्जैक्टली मालूम नहीं है। और लेबर चार्ज लिया उन्होंने 1500 रुपये, क्योंकि ये पूरा ओपन करना पड़ता है स्टीयरिंग का जो रैक है। ये देखो, अभी टाइट हो गया स्टीयरिंग क्योंकि गाड़ी बंद है। और फ्रेंड्स, i20 का अगर आप स्टीयरिंग ओपन करते हो तो याद से कैलिब्रेशन करना पड़ता है। वो याद रखना, कैलिब्रेशन मीन्स वो स्टीयरिंग का एक सेटिंग करना पड़ता है। अगर वो सेटिंग प्रॉपरली नहीं हुआ तो आपके टायर स्ट्रेट रहेंगे और स्टीयरिंग जो है राइट या लेफ्ट में रहेगा, प्रॉपरली स्ट्रेट नहीं रहेगा। तो वो कैलिब्रेशन भी स्टीयरिंग मोटर चेंज करने के टाइम करना पड़ता है। वो याद से एक बार चेक कर लेना। जब आप बाहर से करते हो तो प्रॉपरली चेक कर लेना। जो सर्विस सेंटर वाले वो प्रॉपरली कर लेते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ।